हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं सौरभ चौधरी आज आपको बहुत ही रोचक जानकारी देने जा रहा हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के सिरप के बारे में, जो कि एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों। यह सिरप एक आयुर्वेदिक में आता है दोस्तों। इसका नाम है कासमधु। यह दोस्तों देखिए आप लोग, कासमधु सिरप है। इसमें बहुत सी जड़ी बूटियां हैं, आप लोग इनको भी देख सकते हैं जो इसमें अंदर है दोस्तों। इसमें दोस्तों वस्का, अंबड़, मोटा नागर, पीपली, सौंफ, पान पत्ते, कारपोर, सतपुड़िया, शुगर फ्री है दोस्तों ये। और दोस्तों इसकी मात्रा जो है 2 ढक्कन इसके और 2 गर्म पानी के साथ में आप मिला कर ले सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसको 1 से 5 साल के बच्चे इसको ना ले, अगर ले भी तो इसकी मात्रा लगभग 1.5 ml ले। दोस्तों इसका यूज होता है खांसी, नजला, जुकाम, गले में, फेफड़ों के अन्य रोगों में। पूर्व गुणकारी औषधि पूरे परिवार के लिए पूर्ण सुरक्षित मानी जाती है दोस्तों ये। और अब हम इसकी बात करते हैं इसकी प्राइस की। दोस्तों ये आपको मार्केट से लगभग मिल जाएगा, 100 ml का सिरप है दोस्तों। इसमें प्राइस 80, आपको ये मार्केट से 70, 75 या 80 रुपये का मिल जाएगा। संपूर्ण परिवार के लिए है दोस्तों ये, आप इसको यूज कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। तो दोस्तों आपको कैसा लगा हमारा यूट्यूब चैनल और वीडियो, इसको लाइक ज़रूर करना दोस्तों। मिलते हैं आपको अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।